मॉक ड्रिल में होगा क्या, सायरन बजेगा। लेकिन इस सायरन के बजने के मायने क्या है, जरा आप ये भी देखिए। खतरा या हवाई हमले का ये अलर्ट होगा एक तरीके से, लेकिन इस दौरान होगा ब्लैकआउट एक्सरसाइज की तैयारी होगी, यानी पूरी तरह से लाइट स्विच ऑफ करनी होगी। ऐसे में आपको क्या करना है, जब सायरन बजेगा, जब ब्लैकआउट होगा, तो आपको सुरक्षित जगह पर पहुंचना है। किसी भी इमरजेंसी से निपटने के लिए जो गाइडलाइंस दी गई है उसके तहत आपको तैयारी करनी है, यानी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए आपको पूरी तरह से तैयार रहना है। लेकिन इसके साथ ही संभावित हमले की स्थिति में सुरक्षा को परखना इस मॉक ड्रिल का सबसे अहम हिस्सा है, क्योंकि मॉक ड्रिल के माध्यम से हम ये समझेंगे कि क्या देश ऐसे किसी भी सिचुएशन के लिए तैयार है। और यही वजह है कि 7 मई को 25 राज्यों में मॉक ड्रिल कराया जा रहा है।